ये देखो मेरा क्रिसमस आज मैं ये बहुत मेहनत से बनाया हूँ स्कूल के लिए। राजू मेकअप कर रहा है। मेकअप नहीं कर रहा पहले। तू क्या कर रहा है? तो अभी हम लोग शायद जाएंगे लुलु मॉल। क्या कर रहा है भाई तुषार? क्या कर रहा हूँ मैं? अमित को कॉल लगा, अमित को कॉल। तो भाई लोग अभी कूड़ा वूड़ा लेके जा रहे हैं हम लोग कबाड़ी के बेचने के लिए। ये रहा कबाड़ी और बहुत भारी है और वो बाइक सर्विसिंग कराएंगे तो इसको बेचते हैं, देखते हैं कितना रुपए बनता है। भाई बहुत भारी है, पूरा सरिया उरिया रखा है, छर्रा उरा। तो अभी हम जा रहे हैं सर्विसिंग करा के कल मोटो व्लॉगिंग का सेटअप, जो कि कल मोटो व्लॉगिंग करने वाले हैं। और अभी कूड़ा कबाड़ लेके जा रहे हैं हम बाइक से सर्विसिंग कराने और सीधे वहीं पे मिलेंगे। कबाड़ खाने में बहुत वेट है तो मैं व्लॉग नहीं कर पाऊंगा। तो अभी मैं अभी राजू भाई कूड़ा बेचा है, कुछ 12 किलो था लोहा। तो अपने हिसाब से जोड़ लो, जो भी तुम्हारे मोहल्ले में बिक रहा होगा 30 रुपए 20 रुपए। क्या क्या कहाँ पे लोलैया? चलो फिर क्या बोला था? सर्विसिंग कराएंगे बाइक को। ये देखो कितना गंदा है बाइक। तो अभी सर्विसिंग कराएंगे इसको फ्री में। ये है लालबाग का क्या बोलते हैं मार्केट। तो अभी राजू कहीं बाइक का वो ढूंढने गया है जहाँ पे उसको सर्विसिंग करानी है और देखते हैं। और राजू यहाँ पे एक बैटरी वाला शोरूम ढूंढना है, खुश हो गया बिल्कुल देख के। अभी बैटरी वाला शोरूम, हाँ ये देखो लाल बाग में घूम रहे थे हम लोग, सर्कस का पोस्टर लगाया अवतार का। और हम लोग पैसा नहीं, हम लोग जुगाड़ बना रहे कैसे घूमे। नवेल्टी अलीगंज नाम है ना, बोला अलीगंज नहीं है। हाँ नवेल्टी लाल बाग वाला। हाँ तो राजू घूम फिर के लाल बाग से अपने घर ही पे आया है बाइक सर्विसिंग कराने के लिए। अब यहाँ पे ऑयल ही नहीं मिला उसको, यहाँ भी नहीं मिला ऑयल। चलो फिर और क्या, ऑनलाइन मंगा लेना। ऑनलाइन भी चेंज करना। तो सर्विसिंग हो रहा है राजू भाई की गाड़ी है। भाई कितना स्ट्रगल किया लाल बाग से इधर घूम फिर के। अबे रैप साला कितना महंगा था, बहुत महंगा था। टेस्टी था। राजू रैप करवाने गया तो बंदा वो क्रोम का रैप दिखा रहा है जो भी एक्सप्लेंडर का है। मत बनाना। तो बॉयस खुल चुका है। एयर फिल्टर मस्त है, इधर कितना क्लीन है। वही तो काम है उसका। ये बढ़िया था गुरु है। अबे उसका देखा था आयुष का है वो, जब वो उधर से आया नहीं था क्या नाम है उत्तराखंड राइड से, तो एयर फिल्टर उसका वो आगे था कहीं, वो चेंज करवा कर आगे रहता है। वो स्पोर्ट्स बाइक है ना इसलिए। क्या इधर स्टार टूटा है क्या? क्लास से आ जाएगा अभी। तो साल सर से भी पूछेंगे चाय के लिए, सर चाय 30 रुपए क्यों निकाल रहा है? कोई नहीं, क्या खाएगा? टेस्टी तम्बाकू मिलेगा। कमला पसंद बोलो, जुबा केसरी। अबे देख बिस्कुट या फिर वो होगा कौन सा? बन गए। अभी एक सर ब्लॉगर चाय पियेंगे? चाय कहाँ? चाय पीना है तेरे को? उठ चलना, चल। राजू स्पॉन्सर किया है। एनर्जी लो हो गया सर। अभी तो चाय पियो, एनर्जी बढ़ाओ। ये देखो गाइस सर्विसिंग चालू। तो बिस्किट और चाय, साल भी फुल मौज में थंबनेल बनाने के साथ। और राजू भी सर्विसिंग करा रहा है चाय पी के। तो मिलते हैं चाय के बाद। तो राजू भाई सर्विसिंग हो चुकी है, कैसा लग रहा है सर्विसिंग के बाद? चल बाइक निकल। एक्सपीरियंस कैसा था? हैं? एक्सपीरियंस नाइस। राजू तू चला अब एक बार। ब्रेक का पावर तो नहीं बढ़ा है लेकिन ब्रेक वो हो गया। अरे तुषार। तो गाइस घर आ चुके हैं। राजू भाई सर्विसिंग करा के खुश नहीं है। इसमें ऑयल, अरे घर तुम्हारा ये है ठीक है। तो इसमें ऑयल फिल्टर या एयर फिल्टर जो भी वो चेंज नहीं किया। और राजू को जो पेट्रोल चाहिए था, क्या बोलते डीजल, वो मिला ही नहीं। तो राजू खुश नहीं है, सैड है।
सर्विसिंग हो चुकी है, मस्त दिख रही चमचमाती हुई। तो हाँ, बाय द वे इस व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं और अभी जा रहे हैं लुलु मॉल, बिकॉज ये एपिसोड बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा तो रखने का कोई मतलब नहीं है। बाय।